ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ FIR ਦੀ ਕਾਪੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰਾਈ ਹੈ 3 ਤਰੀਕ ਨੂੰ 3 ਅਗਸਤ FIR ਨੰਬਰ 469/34 ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ ਸੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਸੋਰੀ FIR ਹੋਈ ਹੈ 3 ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਔਰ ਇਹ ਜੋ ਇਸਮੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਲਗਾ ਹੈ ਯੇ 469/34 ਔਰ ਯੇ ਕਾਪਸੇੜਾ ਥਾਣੇ ਮੇਂ ਯੇ FIR ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਹਰਾ ਦੂੰ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਆਤਾ ਹੈ ਘਰ ਮੇਂ ਕੋਈ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰਕੇ ਜਾਤਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਹੋਤੀ ਹੈ ਔਰ ਵੋ 5/2/2018 5/2 ਕੋ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੋ ਪੈਕਟ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਵੋ ਲਿਫਾਫਾ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਸੋਰੀ 5 ਕੋ ਹਮ ਪੀਸੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸਸੇ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਲਿਫਾਫਾ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਵੋ ਲਿਫਾਫਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲੀਗਲ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਔਰ ਮੀਡੀਆ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਕੋ ਭੇਜਤਾ ਹੂੰ ਯੇ ਸੁਣਤੇ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸੇ ਖੁਲਾਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿਸੀ ਲੋਗੋ ਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠ ਕੇ ਔਰ ਵਹਾਂ ਪੇ ਵਿਸਕੀ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ 100 ਸਿੱਖੋਂ ਕੋ ਮਾਰਨੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ 150 ਕਰੋੜ ਰੁਪਿਆ ਉਸਕਾ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਉਸਕੇ ਦੋਸਤੋਂ ਨੇ ਮਾਰ ਲਿਆ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਕੇ ਜੱਜੋ ਕੇ ਨਾਮ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜਿਨਕੋ ਉਸਨੇ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਸਵਿਸ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟਸ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਵਾਲੇ ਕੀ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਯੇ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਮੀਡੀਆ ਕੇ ਆਗੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਬਾਤ ਰੱਖਤਾ ਹੂੰ 8 ਤਾਰੀਖ ਕੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਨੋਟਿਸ ਦੇਤਾ ਹੈ 8/2 ਕੋ ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਔਰ ਉਸਮੇ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਮਾਫੀ ਮਾਂਗਨੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਈ ਕੁਛ ਕਰਤਾ ਹੈ 16/3 ਕੋ ਵੋ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦੇਤਾ ਹੈ ਥਾਣੇ ਮੇਂ ਜਿਸਕੀ FIR ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਯੇ ਸਮਝਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਉਸਨੇ ਜਿਤਨੇ ਹਮਾਰੇ MP ਥੇ ਯਾ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਜੋ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਥੇ ਉਸ ਵਕਤ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਮੇਂ ਹਰਜੀਤ ਕਾਲਕਾ ਜੀ ਪਰਮਜੀਤ ਰਾਣਾ ਜੀ ਜੇਹਰ ਜਸਵਿੰਦਰ ਜੌਲੀ ਜੀ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਜੀ ਔਰ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹਿੱਤ ਕਿਉਂਕਿ FIR ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਐਂਡ ਅਦਰਸ ਹੈ ਔਰ MPs ਕੋ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਨੋਟਿਸ ਜਾਤਾ ਹੈ ਮੰਤਰੀ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਜੋ ਕੋ ਵੀ ਨੋਟਿਸ ਜਾਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਮਝਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਇਸਮੇ ਜੋ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਬੇਸਿਕ ਤੌਰ ਪਰ ਵੋ ਮੇਰੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੋ ਪੈਕੇਜ ਮਿਲਾ ਥਾ ਉਸਕੇ ਅਗਲੇ ਜੋ ਕਾਮ ਚਲਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸਨੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨੋਟਿਸ ਦਿਆ ਥਾ ਉਸ ਪੇ ਇਸਨੇ ਸਟੇਟ ਐਂਬਲਮ ਯੂਜ਼ ਕੀਆ ਥਾ ਜੋ ਗਲਤ ਯੂਜ਼ ਕੀਆ ਥਾ ਮੈਂ ਇਸਕੇ ਖਿਲਾਫ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਔਰ 10 ਮਈ ਕੋ ਇਸਕੇ ਖਿਲਾਫ FIR ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਟੇਟ ਐਂਬਲਮ ਯੇ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਤਾ ਥਾ ਜਿਸ ਲੈਟਰ ਪੈਡ ਕੋ ਇਸਨੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਨੋਟਿਸ ਦਿਆ ਥਾ 23 ਮਾਰਚ ਕੋ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇੱਕ ਔਰ ਲੈਟਰ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਉਸ ਲੈਟਰ ਮੇਂ ਜਬ ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਖੋਲਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ CD ਕੀ ਜੋ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਥੀ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ ਥੀ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠਾ ਥਾ ਉਸਕਾ ਚਿਹਰਾ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਥਾ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਉਸਕਾ ਚਿਹਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਉਸਨੇ ਜੋ ਦੂਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋ ਭੇਜੀ ਸਾਥ ਮੇਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਦਿਆ ਕਿ ਯੇ ਸ਼ਖਸ ਹੈ ਜੋ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠਾ ਥਾ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਰਵਿੰਦਰ ਚੌਹਾਨ ਥਾ ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਫੋਨ ਕਰਤਾ ਹੂੰ 24 ਤਰੀਕ ਸਵੇਰੇ ਦੁਪਹਿਰ ਕੋ ਉਸਕੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਬੁਲਾਤਾ ਹੂੰ ਵੋ ਅੰਡਰ ਕੈਮਰੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸਾਰੀ ਬਾਤ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠਾ ਹੂੰ ਔਰ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੋ ਬਾਤੇ ਇਸਮੇ ਕਹੀ ਗਈ ਯੇ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇ ਸਹੀ ਹੈ ਯੇ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇ ਸਹੀ ਹੈ ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲਰ ਨੇ ਜੋ ਕੰਪਲੇਂਟ ਜਾਂ ਨੋਟਿਸ ਹਮਾਰੇ ਕੋ ਦਿਆ ਥਾ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸਮੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਔਰ ਮੈਂ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੂੰ ਯੇ ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਅਗਰ ਉਸਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਵੋ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਸਮਝੋ 70 ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅਬ ਉਸਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਕਿ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਕਈ ਕਟਸ ਲਗੇ ਹੋਏ ਕਈ ਨਹੀਂ ਲਗੇ ਹੋਏ ਹੈ ਅਬ
वो बंदा भी सामने आ गया जो सामने बैठा और जो कह रहा है कि वो क्लेम कर रहा है कि जो बातें इसमें कही गई हैं वो मेरी हाजिरी में कही गई थी। हमने इसकी कंप्लेंट जो है हमने सीबीआई को भी दी, हमने इसकी कंप्लेंट दिल्ली पुलिस को भी दी, हमने इसकी कंप्लेंट एसआईटी को भी दी और ये सारी जो ओरिजिनल हमारे पास आई थी वो हमने सबमिट कर दी इन सारे डिपार्टमेंट्स को और सीबीआई की ड्यूटी भी लगी कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए थ्रू कोर्ट। सीबीआई को सारे रिपोर्ट हैंड ओवर किए गए और हमने डायरेक्ट जाके भी सीबीआई के डायरेक्टर को बिल के भी उसको दे दिए। आज तक सीबीआई उसके बारे में कोई हमारे को रिपोर्ट नहीं दे सकी। ये तो मैं लीगल बात बताई, लेकिन आज तक हुआ क्या है? 1984 में ये नरसिंहार होता है, ये कत्लेआम होता है, मैं इसको दंगे भी बोलूंगा। 84 के बाद जो प्राइम मिनिस्टर बनता है राजीव गांधी, वो जस्टिफाई करता है इंडिया गेट अमर जवान ज्योति में एक बड़ी रैली में कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, इसका मतलब जो कत्ल हुए हैं वो जायज हुए हैं और जितने भी केसेस रजिस्टर होने चाहिए थे वो रजिस्टर नहीं होते। 11 कमीशन और कमेटियां बैठती है तब जाके 587 केस रजिस्टर होते हैं जिसमें से 241 पुलिस अपने आप ही बंद कर देती कि यहां पे 20 सिख मरे एक ही एफआईआर में, 20 सिख मरे एफआईआर कर दो अननोन आदमियों के पास अगेन, यहां पे 50 मरे एक एफआईआर में डाल दिया, 50 सिख मरे पता ही नहीं कौन मरे कौन नहीं मरे। और अगर कोई थाने में जाता था जरूरत करके अपने एफआईआर को रजिस्टर कराने के लिए या जिसकी एफआईआर होगी उसकी पैरवाई करने के लिए जाता था तो कातलों को नाम दिए जाते थे कि फलाना आदमी आ रहा है इसको धमकाओ ये दोबारा आएगी। हर किस्म का हथकंडा कांग्रेस सरकार ने राजीव की सरकार ने उन केसेस को खुर्द बुर्द करने के लिए लगाया और सीबीआई और दिल्ली पुलिस हैंड इन ग्लव थी उन कातलों के जिन कातलों ने हमारे कत्ल किए। इंसाफ तो हमें क्या देना, जेड प्लस सिक्योरिटी एमपी बना के मिनिस्टर या पीएसयू के चेयरमैन बनाए गए टाइटर भगत सज्जन कुमार धर्मदास शास्त्री माकट जिसका भी मैं नाम लेता। आज सिचुएशन ये है कि इनको वही आदतें पड़ी हुई हैं, इन्होंने सोचा कि हम फिर एक एफआईआर दर्ज करा लें और एफआईआर दर्ज करा के ये कहीं हमारे को डराना चाह रहे हैं कि हम पीछे हट जाएं, हम माफी मांग लें, हम अपना विड्रॉवल कर दें। मैं टाइटलर साहब को आपके थ्रू मैसेज देना चाहता हूं कि ये एफआईआर की दफा बहुत छोटी है, तो इससे बड़ी दफा लगवा ले, तेरे से ना तो कोई माफी मांगेगा, तेरे से ना किसी किस्म का हमसे ये उम्मीद रखो कि हम कोई अपॉलॉजी कर देंगे और अगर हमारे को अरेस्ट किया जाता जमानत भी नहीं लेंगे, हम अंदर जाएंगे ताकि टाइटलर को यह बता दे कि जो आज तक तू दाएं बाएं से भाग रहा है, कहता था मेरा नार्को टेस्ट करा लो मुकदमा कोर्ट में जाके, अब इसी एफआईआर के अंदर मैं जज साहब के आगे बोलूंगा, ये जो एफआईआर है इसी के अंदर ही बोलूंगा कि जज साहब अगर ये सही है तो इसका नार्को टेस्ट होना चाहिए, इसका लाई डिटेक्टर टेस्ट होना चाहिए। मैं समझता हूं कि इसको इसी के शिकंजे में इसी की चाल में फसाया जाएगा ताकि दूध का दूध पानी का पानी सामने आए। ये वो लोग हैं, ये वो मगरमच्छ हैं कि जिन्होंने इतने कत्ल किए हैं सिखों के कि मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन मुझे अफसोस है कि आज चाहे बीजेपी की सरकार है हमारा गठबंधन है, लेकिन जो पुलिस और सीबीआई कांग्रेस के राज में कर रही थी आज भी वही कर रही है। इतना संगीन इश्यू हो सीडीए हम दे दे, बंदा सामने आ गया जिसके सामने वो बोले हैं, लेकिन आज भी सरकार या पुलिस या सीबीआई उस पर एक्शन नहीं लिया। इतने महीने आने के बाद भी आज फरवरी से अगस्त आ गया है, अभी तक सीबीआई अपना हमें जवाब नहीं दे सकी कि क्या टाइटलर ठीक कह रहा है या जो बंदा सामने आ गया रविंदर चौहान वो ठीक कह रहा है। मैं ये समझता हूं कि ये लड़ाई श्रोमणी अकाली दल ने लड़ी है, हमारे ऊपर बड़ा प्रेशर डाला गया जब हमने 84 का मेमोरियल बनाना चाहा, इंदिरा गांधी के तुम 3-3 मेमोरियल बना दो, एयरपोर्टों के नाम रख दो, अस्पतालों के नाम रख दो राजीव गांधी के, लेकिन जो
बगैर किसी कसूर के सिख तुमने मारे थे, उनके लिए दो गज जमीन नहीं थी तुम्हारे पास, आज हमने ठोक के तुम्हारे मुंह पे चपेट मारी है, जिन लोगों ने गले में टायर डाल के उस वक्त सिखों का कत्ल किया था। मैं समझता हूं कि किसी किस्म की घबराहट नहीं है, ये मेरी सारी टीम बैठी है, सब अंदर जाने को तैयार है। और ये भी एक अजीब बात है कि जो इंसाफ मांग रहा है उनके खिलाफ तो FIR हो रही है, और जिन्होंने इतने इतने कत्ल किए हुए हैं, हजारों करोड़ रुपए, सैकड़ों करोड़ रुपए के नंबर दो की बात कर रहे हैं, वो स्विस अकाउंट की बात कर रहे हैं। एक अभिषेक वर्मा है जिसने ये बोला हुआ है कि टाइटलर का जो मेन गवाह था सुरेंद्र सिंह, उसके बेटे का वीजा मैंने लगवाया, उसको मैंने हिंदुस्तान से बाहर भेजा, 5 करोड़ रुपया ट्रांसफर होके कैनरा बैंक में पड़ा है। अब इसके अंदर क्या बनता है, इसके अंदर गवाह खरीदने का उसके ऊपर एक्ट लगना चाहिए, इसके अंदर मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट लगना चाहिए, इसके अंदर एम्बेसमेंट ऑफ फंड्स का एक्ट लगना चाहिए, लेकिन कोई आज तक केजरीवाल की सरकार है उसकी मशीन खराब पड़ी है पिछले 8 महीने से। क्या पता कहीं ये जो अभिषेक वर्मा यही अल्लाह मियां को प्यारा हो जाए तो ये भी गवाह गया हमारा। मैं ये समझता हूं कि एक सिस्टमेटिक तरीके से इन लोगों को बचाया जाता है। मैं आज मोदी गवर्नमेंट से भी अपील करूंगा कि उन अफसरों की इंक्वायरी होनी चाहिए जो आज भी ढीली बात कर रही है, और जो हमारे केसेस हैं इनको डे टू डे बेसिस पे सुना जाए, ताकि जो कातिल हैं उनके ऊपर कानून का शिकंजा कस सके। आपने एविडेंस दिया, पुलिस को दिया, SIT को दिया, तमाम और एजेंसियों को दिया, सरकार को भी मालूम है, सरकार की आपकी भागीदारी है, लेकिन सरकार ने क्या एक्शन लिया, आप इसको बताना है कि बीजेपी भी कांग्रेस से कर रही है। देखिए लफ्जों की बात है, जो लफ्ज आप बोल रहे हैं मैं वही बात बोल रहा हूं कि इनके नीचे, इसकी सरकार के नीचे, मोदी गवर्नमेंट के नीचे दिल्ली पुलिस और CBI है। जैसे कांग्रेस के वक्त में एक्ट कर रही थी, आज मोदी सरकार के वक्त भी ये ऐसे ही एक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हम तो तथ्यों से बात कर रहे हैं, हमारे लिए गठबंधन जरूरी नहीं है, हमारे लिए हमारा इंसाफ जरूरी है। हम कहा से सर्टिफाई कर सकते हैं, हमारे पास कोई CFIL की वो लैब से, हम कहा से, हमने वो सबमिट कर दिया कोर्ट में, हमने वो सबमिट कर दिए CBI को, हमने सबमिट कर दिए दिल्ली पुलिस को, हमने सबमिट कर दिए SIT को, और वो जांच कराएं, उसकी जांच कराएं। सिचुएशन ये आप कह रहे हैं कि बड़ी छोटी सी धारा हम पे लगी है, वो हमारी भी बड़ी छोटी सी लगा दो उसके ऊपर, लगाओ तो सही यार। उनके उनके एविडेंस के हिसाब से हम एविडेंस देते हैं, आज तक 1 तारीख आज पड़ती है, अगली तारीख पड़ती है 4 महीने में, अगली तारीख पड़ती है 6 महीने में, जज बदल जाते हैं, यही हो रहा है। आज कई केसेस हैं जिसके अंदर सज्जन कुमार टंग सकता है सीधा, जैसे जगदीश टाइटलर के खिलाफ, अभिषेक वर्मा, आप सारे केस छोड़ दो, जो अभिषेक वर्मा बोल रहा है, अगर कोई कानूनी तौर पे किसी गवाह को खरीदता है, उसने वीजा अपनी कंपनी से लगा के दिया, उसके कहने से उसने 5 करोड़ ट्रांसफर करने की बात मान ली है, इससे ज्यादा क्या, कोई जरा सा साइकिल किसी को लग जाए, किसी का सर फट जाए तो अंदर हो जाता 751 में, तो यार इतने बड़े खुलासे हो रहे हैं, ये अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं। अदालत से इस बारे में कहेंगे कि मेन मुकदमे की पैरवी करने वालों को और ज्यादा करने के लिए सब किया जा रहा है। 100%। देखिए आगे जो आपने सवाल किया, मैंने यही अपने बाद में बोला, जब इनका राज था कांग्रेस का तब तो थाने से करवा देते थे, तब ये गुंडे भेज के करवा देते थे, आज इनका राज नहीं है, आज इन्होंने लीगल एक्ट वो ढूंढ लिया,
कि हमारे को खौफजदा कर दे, हमारे को डरा दे, हम माफी मांग ले, हम विड्रॉ कर ले, हम कुछ नहीं करेंगे। मैं तो कहता हूं कि मेरे को अरेस्ट किया जाए, मैं अपनी जमानत लूंगा, मेरे को अंदर रखिए ताकि लोगों को यह पता लगे कि कत्ल करने वाले हजारे सिखों के उनको मिनिस्ट्री दी जाती है और जो इंसाफ मांगता है उसको अंदर किया जाता है। उन्होंने मनजीत सिंह एंड अदर्स के नाम पे FIR डाली है, अदर्स में ये बैठे ही हैं जो मेरे साथ सारी टीम मेरी होती है, कभी कोई उनके नाम तो वही पार्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन। CBI दिल्ली पुलिस के खिलाफ तो मुजाहरा हमने आगे भी कर लिया है, लेकिन अब हम इसका कोई और रास्ता भी देखेंगे। मैं अपनी हाईकमांड से बात करूंगा, क्योंकि हमने पार्लियामेंट में भी शो डाला है, हमने कोई वो छोड़ा नहीं प्लेटफॉर्म जहां हमने नहीं उठाया इस इशू को। सुखबीर सिंह बादल खुद भी मिलने गए होम मिनिस्टर साहब से, प्राइम मिनिस्टर के साथ भी मीटिंग में ये इशू उठाया गया है, लेकिन मैं समझता हूं कि इनके खिलाफ क्यों नहीं पुलिस और CBI काम कर रही, ये मेरी समझ से बाहर है। देखिए जितना मर्जी बड़ा हो लगन तो कानून है, और अगर 84 देखिए अगर 84 का इंसाफ मिला होता तो गोदरा नहीं होना था। आज हरेक को पता है कि दंगों के नाम पे, भीड़ के नाम पे किसी का कत्ल कर दो कोई पूछने वाला नहीं है। हमारा स्टेप लीगल है कि जो हमने CDA दिए वो प्लस हम कोर्ट में रविंदर चौहान को लेके जाएंगे कि जो चश्मदीद गवाह है, जो खुद चल के आ गया मेरे पास कि मैं सीढ़ी में बैठा हूं, हम उसको लेके जाएंगे कि इसका आज तक आके दिल्ली पुलिस ने इसी को नहीं बुलाने की कोशिश की। रविंदर चौहान मेरे पास आया था 23 मार्च को, 24 मार्च को आया था, मार्च के बाद अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त आ गया और सारे टीवियों पे सारे चैनलों पे अखबारों में आया, तो रविंदर चौहान को आज तक किसी ने नहीं बुलाया। इससे समझ आ जाती है कि तंत्र क्या कर रहा है। मैं नहीं बनाऊंगा, वो खुद आया मेरे पास चल के। देखिए पंजाबी जगदीश टाइटलर ने FIR 3 तरीक नूं मेरे खिलाफ कराई है कि जेड़ा मैं CDO दे खिलाफ लेके आया सीगा और जेड़े बंदे मेरे नाल बैठे ने उन्हां छरबीत कालका है, उहदे अवतार सिंह हित है, परमजीत राणा है, साडा लीगल हैड है जौहरी साहब, मीडिया हैड है परमिंदर और सारे जेड़े मैंबर सभा ने इत्थे बैठे ने उन्हां दे उत्ते उन्हें FIR दर्ज कराई है मनजीत सिंह ने। मैं इनको गल कहना वा कि कतल करन आलिया दे FIR नहीं हो रहे, साडे खिलाफ FIR हो रही है। मैं इहदा चैलेंज एक्सैप्ट करता वा। वो चाहता है कि जिवें 84 दे दंगिया तो बाद कतलेआम तो बाद इन्हां ने डरा धमका के FIR नहीं होण दित्तियां, लोगां नूं डराउंदे सी, अज सानूं डराउण दी कोशिश कर रहे FIR करके। मैं चाहना वा कि ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਨਹੀਂ ਲਵਾਂਗੇ, ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਾਂਗੇ, ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਅਪੋਲੋਜੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਨਸਾਫ਼ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਗਬਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਘੁੰਮਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਜ਼ੀਰ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਵੀ ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸੇਮ ਮਾਇੰਡਸੈਟ ਹੈ CBI ਦਾ ਵੀ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਵੀ। ਅੱਜ ਮਾਰਚ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਸੀਡੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ CBI ਨੂੰ, ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ FIR ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲੜਾਈ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਜਗਦੀਸ਼ ਟਾਈਟਲ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਾ ਦਈਏ, ਮਜਬੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਨਾਰਕੋ ਟੈਸਟ, ਤੇਰਾ ਲਾਈ ਡਿਟੈਕਟਰ ਟੈਸਟ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਤੂੰ ਜਿਸ ਤੋਂ ਭੱਜਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹਦਾ ਟੈਸਟ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਝੂਠ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸੀਡੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ, ਆਵਾਜ਼ ਇਹਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨੇ ਕਹੀਆਂ ਉਹ ਇਹਨੇ ਕਹੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੰਗੀਆਂ ਕਰਾਂਗੇ।